मात्र 53 साल की उम्र में इरफान खान हम सभी को छोड़ के चले गए। एक बेहतरीन कलाकार, तबीयत एक चर्बी चढ़ी बेहतरीन हुई है। आवाज़, कल से रोजाना 4 किलोमीटर दौड़ शुरू। गहरी और बोलती हुई आंखें कल से जो हर किसी को अपनी ओर आकर्षित कर लेती थी। अंतर्राष्ट्रीय ख्यातिनाम फिल्मी कलाकारों में, जिनमें सईद जाफरी, ओमपुरी इत्यादि का नाम हम ले सकते हैं, ऐसे ही दिग्गज कलाकारों की श्रेणी में आते थे इरफान खान। इन्होंने अपनी अभिनय की प्रतिभा से न केवल बॉलीवुड अपितु हॉलीवुड, एंग्लो अमेरिकन सिनेमा में भी अपनी छाप छोड़ी और आज हमारे बीच ये नहीं है। सर्वप्रथम उन्हें मैं श्रद्धांजलि अर्पित करती हूँ। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। मैं पूर्ण ब्रह्म हूँ, वह जो दिखाई नहीं देता, वह अनंत और पूर्ण है। यह दृश्यमान जगत भी अनंत है। उस अनंत विश्व से ही विश्व बहिर्गत हुआ है। यह अनंत विश्व उस अनंत से बहिर्गत होने पर भी अनंत रह गया है। ओम शांति शांति। वो साले गुंडे हैं, सरकारी गुंडे हैं, हम क्रांतिकारी हैं। तुम लोग गुरिल्ला हो। गुरिल्ला वार किया जाएगा, देख ले जो होता है सो। क्या बे? चिन्हार है सरकार की। अरे गौरी शंकर, अरे सामने साला। तुमको क्या लगता है कि मैं इतने समय तक तुम्हारे साथ ऐसे ही टहल रहा था? ओम शांति शांति शांति। नमस्कार। आज मैं पुनः आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ अपने बंध मुक्ता काव्य में प्रकाशित प्रेम इस विषय पर अपनी 2 कविताएं लेकर। किसी ने क्या खूब कहा है कि प्यार का मतलब भावनाओं का रूहों से जुड़ना है। प्यार में किसी से कोई उम्मीद न रखकर दूसरों की उम्मीद पर खरे उतरने का प्रयास होना चाहिए। प्यार सही अर्थों में विश्वास और दया का मिश्रण होता है। प्रस्तुत कर रही हूँ अपनी कविता प्रेम। एहसास अनोखे शब्दों से परे, एहसास अनोखे शब्दों से परे मन में घर कर जाते हैं। अर्थ खोजते हम ना जाने कब उनमें फंस जाते हैं। खेल हो जाता है और मनभावन जब हार खुदी को हम खुद पर इतराते हैं। प्रेम शब्द की परिभाषा करते अपने को भरमाते हैं। लोगों से छुपाने की खातिर हम और मुखर हो जाते हैं। जाने अनजाने ही कितने प्रेम प्रसंग घड़ जाते हैं। पर क्या इस रंग से कोई अपने को बचा पाया है? जितना जो भी दूर गया है खुद को अधिक रंगा पाया है। जितना जो भी दूर गया है खुद को अधिक रंगा पाया है। शाश्वत इस अनुभूति का आनंद सभी पाते हैं, पर स्वीकारने की क्षमता विरले ही जुटा पाते हैं। प्रेम संसार की अविरल नदियाँ, प्रेम संसार की अविरल नदियाँ
सब डूबते उतराते हैं। इस प्रेम की रसधार में अपनी नैया खेए जाते हैं, नैया खेए जाते हैं। धन्यवाद। प्रस्तुत करती हूँ मेरी अगली कविता। शंकराचार्य जी ने कहा है, अपने स्वरूप के अनुसंधान को भक्ति कहते हैं। बहुत सुंदर कहा है उन्होंने कि जिसका साथी ईश्वर है उसको चिंता क्या, उसे दूसरे साथी की आवश्यकता क्या। ईश्वर प्रेमी सदैव, ईश्वर जो होता है, ईश्वर प्रेमी जो होता है व्यक्ति, वह सदैव अपनी धुन में मस्त रहता है और मस्त होने पर उसे किसी बात का खेद दुख नहीं रह जाता और वह प्रेम में डूबकर आनंद मनाता है। मेरी अगली कविता मेरे ही काव्य संग्रह बंधमुक्ता से है, मन आनंद आनंद छायो। प्रस्तुत कर रही हूँ। इसे गाया भी जा सकता है, परंतु मैं इसे गाऊंगी नहीं, मैं सिर्फ बोलकर आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। पियु आवन की जब बात सुनी, हिय सप्त सुरन में गायो। पियु आवन की जब बात सुनी, हिय सप्त सुरन में गायो। तन पुलकित रोम हर्ष गयो, मन आनंद आनंद छायो। पियु आवन की जब बात सुनी, हिय सप्त सुरन में गायो। तन पुलकित रोम हर्ष गयो, मन आनंद आनंद छायो। कोयल कुंजन में कुहुक उठी, कोयल कुंजन में कुहुक उठी, मन उपवन कानन चेतायो। सुर से सुर मन मन से मिले, मन भावन क्षण सखी आयो। मन आनंद आनंद छायो, मन आनंद आनंद छायो। नभ अवनी करते रास नया, नभ अवनी करते रास नया। कान्हा राधा का भास नया, मन विहग चहक कर बोल उठा, मैं फिरत आज बौरायो। नभ अवनी करते रास नया, कान्हा राधा का भास नया। मन विहग चहक कर बोल उठा, मैं फिरत आज बौरायो। मन आनंद आनंद छायो, मन आनंद आनंद छायो। सुरभित सृष्टि चंचल दृष्टि, हो रही अभिलाषा की तुष्टि। सुरभित सृष्टि चंचल दृष्टि, हो रही अभिलाषा की तुष्टि। गीतों की अमर बेल फूली, मन फूला नहीं समायो। मन आनंद आनंद छायो, मन आनंद आनंद छायो। पियु आवन की जब बात सुनी, हिय सप्त सुरन में गायो। तन पुलकित रोम हर्ष गयो, मन आनंद आनंद छायो। मन आनंद आनंद छायो। अब कुछ हटकर कहती हूँ। बाहर मौसम बहुत सुहावना हो रहा है। मौसम को तो न जाने क्या हो गया है, मौसम को न जाने क्या हुआ है, हर पल ये रंग बदलने लगा है। मौसम को न जाने क्या हुआ है, हर पल ये रंग बदलने लगा है। वैसे तो हर मौसम की अपनी खूबसूरती है, पर आजकल एक मौसम दूसरे से मौसम से मिलने चला आया है। वो सामने बाग में खड़ा है गुलमोहर, वो सामने बाग में खड़ा है गुलमोहर, लाल लाल फूलों का सर पर ताज पहने। वो बाग में सामने खड़ा है गुलमोहर, लाल लाल फूलों का ताज पहने। और देखो वो आया बादल, न जाने क्या उसे कहने। लो आ गई बरखा, लो आ गई बरखा, बरसी और भाग गई। लो आ गई बरखा, बरसी और भाग गई। वो फूलों का ताज, वो फूलों का ताज अंगारों सा अब बिछ गया है मेरे आंगन में। वो फूलों सा ताज अंगारों सा अब बिछ गया है मेरे आंगन में। अभी अभी कुछ देखा, उसी पर मैंने लिख दिया। ये जो कविता थी, अभी अभी जो प्रकृति ने थोड़ा खेल खेला मेरे ही आंगन में सामने। कुछ पंक्तियां जो मैंने लिखी तो अभी अभी मैंने आपको सुना दी। पुनः चूंकि मैं कविताएं इन दिनों
यूट्यूब के लिए, एफबी के लिए प्रस्तुत कर रही हूँ। तो मैं आप सभी से पुनः अनुरोध करती हूँ कि अगर मेरी कविताएं आपको पसंद आ रही हों तो आप मेरे एफबी पेज बंधुमुक्ता को लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल बंधुमुक्ता पर भी आप मेरी कविताएं सुन सकते हैं। पसंद आने पर मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं और मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप ऐसा ज़रूर करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आभार। नमस्कार।